यह चमत्कारिक श्वास दवा स्नोफिलिया, जो दवा हर वर्ष 65 वर्षों से वितरित की जाती है, हमारे स्वामी श्री माधवाचार्य जी महाराज के आशीर्वाद से प्राप्त है, जो 108 वर्ष तक हमारा धर्मशाला में रहे हैं। यह दवा जो आपको प्राप्त हुई है, यह स्वामी माधवाचार्य जी ने जो दिया है, वह क्या वैद्य थे? नहीं, वैद्य नहीं थे। उनको ये चमत्कारिक दवा उनके गुरु के द्वारा ही प्राप्त हुई थी, और वह मुझे बड़ा गोपनीयता से बताए थे, और यह वचन लिया था कि हर वर्ष रोगियों की सेवा करोगे। जो अनेक प्रांतों से हजारों हजार के रोगी हमारे हर वर्ष आया करते हैं और स्वास्थ्य लाभ करते हैं। ऐसा कहा जाता है कि दमादम के साथ जाता है, मगर यह चमत्कारिक दवा सिद्ध कर दिया है कि आयुर्वेद की एक ही खुराक दवा रोगियों का रोग समूल नष्ट हो जाता है। कहा जाता है कि आपको नाड़ी ज्ञान गॉड गिफ्ट है, और आपको कई देश की हस्तियों की चिकित्सा करने का सुअवसर प्राप्त हुआ है। नाड़ी ज्ञान यह चमत्कारिक भगवान का खेल है। जैसा कहा जाता है कि रागी बागी पार की नारी और निभाव, इन पाचन को गुर नहीं उपजत अंग स्वभाव। तो हमारे अध्ययन काल से ही मुझे नारी का ज्ञान प्राप्त है। अपने सहपाठियों का नारी बराबर मैं देखा करता था, उनको जो बता दिया करता था करते थे, और फिर बहुत बाल्यकाल से ही हम दवा करने लगे, और देश के महान हस्तियों की नारी देखने का दवा करने का मुझे अवसर प्राप्त है। अपने जनसंघ काल में अपने माननीय कुशा भाऊ जी ठाकरे जो यहाँ रह करके आते थे, तो घंटों घंटों हमारे साथ तालाब में धोती सुखाया करते थे, और उनका भी नारी देखने का दवा करने का मुझे अवसर प्राप्त हुआ है। माननीय श्री सुदर्शन जी जो देश के चीफ रहे हैं, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के, वो मेरे साथी रहे हैं, अभिन्न अंग रहे हैं, और उनको पेट का रोग था, जिसको 6 महीना मैंने मठा पर चलाया और वो स्वास्थ्य लाभ किए। स्वामी नित्य गोपाल दास स्वामी जो न्यास अध्यक्ष रामचंद्र न्यास के अध्यक्ष हैं, उनका भी दवा करने और नाड़ी देखने का मुझे अवसर प्राप्त हुआ है। स्वामी विद्या भास्कर वासुदेवाचार्य जी जगत गुरु अयोध्या, जिनको कहा जाता है सारे धर्मावलंबी ने एक मतेन कह दिया कि इस प्रकार से विद्वान पृथ्वी में कोई नहीं है, उनकी भी दवा करने और नारी देखने का अवसर प्राप्त है। जगत गुरु शंकराचार्य वाराणसी नरेंद्रानंद जी सरस्वती का नाड़ी परीक्षण करने और दवा करने का अवसर मुझे प्राप्त हुआ है। उत्तराखंड पीठाधीश्वर स्वामी कृष्णाचार्य जी की जो अनवरत मेरे साथ रहते हैं, उनकी भी दवा करने और नाड़ी देखने का अवसर प्राप्त हुआ है। आदरणीय वैद्य जी, आयुर्वेद की चिकित्सा आप कितने वर्षों से करते चले आ रहे हैं? बहुत बाल्यकाल से, अध्ययन काल से ही। आज आपकी उम्र 89 वर्ष की मेरी उम्र होने जा रही है।